गुड मॉर्निंग बच्चों। चलो आज बच्चों हम लोग इस वीडियो में कुछ अलग अलग टाइप के जो भी बर्ड्स हैं उनके बारे में कुछ जानेंगे कि वो बर्ड्स जो हैं किस प्रकार के होते हैं, उनके जो फ्लाइंग जो टाइप्स होते हैं वो क्या हैं, कैसे कैसे वो उड़ते हैं, इन सब के बारे में हम लोग इस वीडियो में थोड़ा सा देखेंगे। तो बच्चों यहाँ पे हम लोग देखेंगे कुछ ऐसे भी बर्ड्स हैं जो कि लॉन्ग डिस्टेंस कवर करते हैं, बहुत लंबी लंबी दूरी वो एक बार में उड़ सकते हैं। कुछ ऐसे भी हैं जो बहुत शॉर्ट डिस्टेंस ही ट्रेवल कर सकते हैं, जबकि कुछ ऐसे हैं जो बहुत हाई अप, बहुत ज़्यादा ऊंचाई तक वो उड़ सकते हैं, जबकि कुछ हैं जो बहुत ही कम ही हाइट पे उड़ते हैं। जबकि ऐसे भी कुछ हैं जो कि उड़ते ही नहीं हैं, लेकिन उन्हें हम लोग बर्ड के कैटेगरी में रखते हैं। तो इन सब के बारे में हम लोग देखेंगे। देख सकते हो यहाँ पे सबसे पहला ही जो आपका है पिजन्स, जीज, क्रेन्स, सोलोज एंड फ्लेमिंगन्स, ये सभी जो नाम्स हैं, जो बर्ड्स के नाम हैं, ये सभी लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल करते हैं, बहुत लंबी लंबी दूरी ये लोग ये सभी जो हैं ट्रेवल करके फ्लाइट करते हैं। जबकि कुछ जो हैं जो शॉर्ट डिस्टेंस जैसे हेंस है वो हो गए, पीकॉक हो गए, ये सभी क्या हैं शॉर्ट डिस्टेंस कवर करते हैं। जबकि यहाँ पे देख सकते हो वल्चर हैं, ईगल्स हैं, ये सभी जो हैं बहुत ही हाई अप, बहुत ज़्यादा ऊंचाई तक ये ऊपर उड़ते हैं। जबकि कुछ जो हैं स्पैरो एंड द बुलबुल्स, ये सभी जो हैं बहुत ही कम हाइट पे, लीजर हाइट पे, बहुत ही कम हाइट पे उड़ते हैं। जबकि इसी में आप देख सकते हो ऑस्ट्रिच है, कीवी है, पेंगुइन्स हैं, ये लोग उड़ ही नहीं सकते हैं, बिल्कुल नहीं, कैनॉट फ्लाई। दीज आर कॉल्ड द फ्लाइटलेस बर्ड। इन सभी को फ्लाइटलेस बर्ड कहा जाता है, बिल्कुल भी नहीं उड़ सकते हैं। इसी में बच्चों हम लोग इनके बिक्स के बारे में देखेंगे कि इन सभी पक्षी के किस प्रकार के बिक्स होते हैं, जिसकी हेल्प से ये लोग ईटिंग द फूड करते हैं और उस फूड को कैसे कैप्चर करते हैं, ये भी इम्पोर्टेंट है। तो अलग अलग टाइप के जो भी बर्ड हैं सभी के अलग अलग बिक्स होते हैं अकॉर्डिंग टू द ईटिंग हैबिट्स। अब इसमें देख सकते हो यहाँ पे क्रेन्स हैं, सबसे पहला पीकॉक है, वल्चर है, यहाँ पे देखो बुलबुल है, पेंगुइन है, देखो यहाँ पे। तो इन सब का जो है कीवी है, स्पैरो है, इन सब का अपना अलग अलग टाइप होते हैं, बिक हैं, जो कि इनके ईटिंग हैबिट्स के अनुसार से बने हुए हैं। तो इनके आप यहाँ पे देख सकते हो स्पैरो के किस प्रकार से हैं, यहाँ पे ईगल्स के किस प्रकार से हैं देख सकते हो। तो ईगल्स में आप एक चीज़ गौर से देख सकते हो, यहाँ पे थोड़ा सा टेढ़ा टाइप का है। तो ये क्यों ऐसा होता है? क्योंकि इन्हें फ्लैश एनिमल्स के फ्लैश को खाना होता है, इसलिए ऐसा ढंग से बनाया गया होगा उसे टीयर कर सके, चीर सके और अच्छे ढंग से खा सके। तो बच्चों आप लोग इसको पढ़ो बढ़िया से। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग और भी कुछ टॉपिक के साथ मिलेंगे। ओके बाय।